सीट बेल्ट लगाने के सीट बेल्ट लगाने के बारे में आप आज बात करेंगे। इस वीडियो को देखने से पहले प्लीज़ इस वीडियो को शेयर इस वाले बटन पर शेयर सब्सक्राइब और लाइक जरूर करें। मुझे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इस वीडियो को देखने से पहले सब्सक्राइब और लाइक जरूर करें। आज हम सीट बेल्ट के बारे में बताएंगे और उसके लाभ और हानि के बारे में भी बताएं। जिसको लगाने से क्या हानि होती है और क्या लाभ होता है उसके बारे में आज हम बताएंगे। तो आप इस वीडियो से जुड़े रहें और हमारे चैनल से भी जुड़े रहें, जिससे आपको रोड सेफ्टी और रोड के बारे में जानकारी मिल सके और जिससे आपको एक्सीडेंट वगैरह पर बहुत कम प्रतिबंध और कम से कम हो। हम कह रहे सीट बेल्ट लगाने के फायदे के बारे में बता दें। इस वीडियो से देखने से पहले सब्सक्राइब जरूर करें। अगर आप सीट बेल्ट लगाते हो तो गाड़ी चलाते वक्त तो आप बहुत अच्छे इंसान हो और इंसानियत भी जानते हो, क्योंकि सीट बेल्ट आपको किसी भी दुर्घटना से शिक्षा देती हैं और इसी की वजह से आपको किसी भी दुर्घटना में सुरक्षा, क्योंकि सीट बेल्ट आपको किसी भी दुर्घटना से सुरक्षा देती है और इसी की वजह से हम लोग दुर्घटनाओं में से भी बच जाते हैं। सीट बेल्ट से लगने से बच भी जाते हैं। और इसी की वजह से मरने से भी बच सकते हैं। सीट बेल्ट के न लगाने के नुकसान सीट बेल्ट के न लगाने के नुकसान सीट बेल्ट के न लगाने के नुकसान एक्सीडेंट में सीट बेल्ट नहीं होने के कारण हम लोगों में से कोई ऐसे जो एक्सीडेंट और मौत हो जाती हैं। ऐसी बहुत घटनाएं होती हैं। यह एक्सीडेंट के वक्त झटके के कारण गाड़ी कंट्रोल नहीं होती है और सभी सीट बेल्ट नहीं होने से सड़क पर जोर से गिरते हैं। कभी गाड़ी के पहिए के नीचे चले जाते हैं तो कभी झटके से हमारी सिर गाड़ी के आगे के गिलास से टकरा जाते हैं, जिससे मौत हो जाती है। और जिससे इस प्रकार की सीट बेल्ट लगाएं, जिससे बहुत फायदे हैं। और हेलमेट भी वो तो बहुत अच्छा होता है, हेलमेट भी लगानी चाहिए ट्रेवल करते वक्त। और इंडिया में सीट बेल्ट के नहीं लगाने के कारण जिस दुर्घटना से एक्सीडेंट होता है उसके बारे में यह एक विवरण है, जिसमें साइकिल चलाने वाले 5% लोग मारे जाते हैं आए वर्ष, और पैदल चलने वाले 9% और अन्य मोटर वाहन 12% और बस 8% और ट्रैक्टर 13% और कार, टैक्सी, वैन, अन्य व्हीकल के माध्यम मोटर वाहन 16% और ऑटो रिक्शे 6% और दुपहिया वाहन 26%। तो ये इसी की वजह से एक्सीडेंट के में मारे जाते हैं, जो न तो हेलमेट लगाते हैं और न सीट बेल्ट, जिसकी वजह से कई प्रकार की
एक्सीडेंट में मारे जाते हैं। और इसका लगाने से कई फायदे हैं, जिससे बस हेलमेट के होने पर सिर की सुरक्षा और उससे सुरक्षित एक्सीडेंट में सुरक्षित रहता है, सिर सुरक्षित रहता है और उससे सुरक्षा सिर को सुरक्षा मिलती है और मरने की संभावना भी बहुत कम रहती है। और शॉट और सीट बेल्ट की वजह से भी फायदा होता है। थैंक्स फॉर, अगले वीडियो में मिलते हैं। और हमसे हाँ आपसे गुजारिश है कि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक्स, अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक्स, अगले वीडियो में मिलते हैं। धन्यवाद।